ये इंजन ऑयल अभी डाउन होगा यहाँ से। ये इसमें 17 नंबर का सॉकेट लगता है। रिंग से ट्राई मत करना, कभी कभार रिंग स्लिप हो जाता है। जैसे कि इसमें हम लोग का स्लिप हो गया था, स्लिप हो गया, इसका आउट थ्रेड ख़त्म हो गया है। इंजन ऑयल इसमें जाता है 9.5 लीटर।